तो अगर आप भी करना चाहते हैं अपना मकान जल्दी तैयार, तो उसमें 1 से 2 महीना बढ़ा दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको आने वाली कई सारी दिक्कतें। ये देखिए हमारे यहाँ पे लेंटर पड़ने का काम लगभग चिनाई का पूरा प्रॉपर हो चुका है, बट यहाँ पे शटरिंग हमारी हो चुकी है 3 से 4 दिन लेट। तो आप भी जब मकान बनाएँ तो इस तरह से टाइम को 1 से 2 महीना एक्सटेंड करें, क्योंकि बहुत सारे फेजेज़ में आपको ये सब दिक्कतें आने वाली हैं, क्योंकि आज ज़ेवर नहीं, आज बारिश है, आज ये है, आज वो है। कई सारी इस टाइप से आपको दिक्कत आने वाली है। तो आप भी जब मकान बनाएँ तो 1 से 2 महीने इसको एक्सटेंड करके चलें। धन्यवाद।